Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum guys. This is your Praskar Ali back with another video. Today I'm gonna show you guys how to make aloo gosht. So what we need how to make, I will show you guys now. So we have half kg mutton, half kg potato we got, 5 we got green chili, 1 large tomato, then like 2 tablespoon we have pepino, mint 1 tablespoon, fresh coriander. For garnish we have like 2 tablespoon. Then we have beef curry masala 2 tablespoon, 1 tablespoon we have red chili, 1 tablespoon we have salt, 1 teaspoon we have dry coriander, half teaspoon we have haldi powder, half teaspoon we have garam masala, half teaspoon we have black pepper, 1 tablespoon we have ginger paste, 1 tablespoon we have garlic paste, and 2 small size we have onion. Guys, जितने मेरे पास पाकिस्तानी व्यूवर्स हैं उनके लिए मैं जल्दी से समझा दूंगा आलू गोश्त बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है और ये कैसे बनाया जाता है। जिसके लिए हमारे पास है आधा किलो हमारे पास मटन है, आधा किलो आलू है, 5 हमारे पास ग्रीन चिली हैं, 1 लार्ज हमारे पास टमाटर है, पपीते के थोड़े से हमारे पास पीसेस हैं, इसको गोश्त में गलने में बहुत मदद करते हैं। और उसके बाद हमारे पास है पुदीना थोड़ा सा और धनिया थोड़ा सा। हमारे 2 टेबलस्पून आलू करी गोश्त का हमारे पास मसाला है, 1 चम्मच हमारे पास सुरख मिर्च है, 1 ही नमक है 1 चम्मच, और आधी चम्मच हमारे पास सूखा धनिया, और आधी चम्मच हमारे पास हल्दी पाउडर, आधी चम्मच हमारे पास गरम मसाला, और आधी चम्मच हमारे पास काली मिर्च है। 1 चम्मच हमारे पास लहसुन का पेस्ट है और 1 चम्मच हमारे पास अदरक का पेस्ट है, और 2 हमारे पास स्मॉल साइज के ऑनियन है। तो गैस 1 कप पहले हम इसके अंदर ऑयल डालेंगे, चाय वाला कप जो है वो हमने 1 ऑयल का डाल लिया। तो गैस ऑयल हमारा गर्म हो गया, उसके बाद हम इसके अंदर खड़े मसाले डालेंगे, जिसमें हमारे पास 1 बादियान का फूल है, 3 पीस हमारे पास दालचीनी के हैं, 1 जावित्री का पीस है, 3 लौंग है, और आधा टीस्पून हमारे पास जीरा है। तो गैस जितने हमारे पास मसाले थे वो अच्छे से घी में उनका जायका आ गया। इसके बाद हम 2 स्मॉल साइज ऑनियन जो ब्लेंड किए थे वो इसके अंदर हम डाल देंगे। तो गैस ऑनियन हमने 2 इसके अंदर डाल दिए हैं और इसको ब्राउन करेंगे, उसके बाद दूसरी चीज़ें इसके अंदर ऐड करेंगे। तो गैस ऑनियन हमारा ऑलमोस्ट ब्राउन हो गया है, इसके अंदर हम जिंजर और गार्लिक का जो पेस्ट हमने बनाया था वो ऐड कर देंगे, और इसको मज़ीद थोड़ी देर के लिए पकाएंगे। तो गैस तकरीबन 2 मिनट हो गए हैं हमें जिंजर डाले हुए, इसके साथ अब नमक हम ऐड करेंगे। और नमक ऐड करने के फ़ौरन बाद हम इसके अंदर मटन ऐड कर देंगे, आधा किलो मटन है हमारे पास, और इसी के साथ हम पपीता और ग्रीन चिली ऐड कर देंगे, क्योंकि पपीता जो है वो बहुत ही मदद करता है गोश्त को गलने में। तकरीबन 2 मिनट हो गए हैं और देख लें मटन का कलर थोड़ा चेंज हो गया। इसके साथ हम मसाले ऐड करेंगे। गरम मसाले को छोड़ के जितने हमारे पास मसाले हैं वो सारे हम इसके अंदर ऐड कर देंगे अभी।
गरम मसाला हम बिल्कुल लास्ट में इसमें ऐड करेंगे। तो गैस मटन डाले हुए तकरीबन हमें 6 मिनट हो गए हैं। मसाला भूनते हुए अभी दोबारा चेक करते हैं। बहुत ही माशाल्लाह बहुत ही अच्छा मसाला तैयार हो रहा है, देखें। और तकरीबन इसके अंदर हम इसको 4 से 5 मिनट और पकाएंगे, उसके बाद हम इसके अंदर दूसरी चीज़ें ऐड करेंगे। तो गैस 10 मिनट हो गए हमें मसाले में मटन को भूनते हुए। इसके अंदर अभी हम दही डालेंगे और टमाटर डालेंगे और पुदीना भी डालेंगे, और उसके बाद पानी डाल के हम थोड़ी देर के लिए इसको छोड़ देंगे। टमाटर इसके अंदर जाएंगे और साथ में इसके अंदर पुदीना, इसका जायका बहुत ही अच्छा आता है इसके अंदर। और तकरीबन इसको फिर 5 मिनट के लिए छोड़ देंगे, क्योंकि मटन टाइम लेता है गलने में, और प्लस हम नॉर्मल हांडी में इसको पका रहे हैं, कुकर में नहीं पका रहे, तो इसलिए हम 5 मिनट के लिए मज़ीद इसको छोड़ेंगे। तो गाइस तकरीबन 15 मिनट हो गए हैं हमें मटन को भूनते हुए। अभी इसके अंदर हम पानी ऐड करेंगे और मज़ीद 7 से 8 मिनट तक हम इसको पकाएंगे। उसके बाद हम इसमें आलू ऐड करेंगे। एक गिलास इसके अंदर हम पानी ऐड कर देंगे। और लो फ्लेम पे इसको पकाएंगे, क्योंकि मटन टाइम लेता है पकने में। अभी हम 7 से 8 मिनट के लिए इसको छोड़ देंगे और उसके बाद हम आपको दिखाएंगे। तो गैस मज़ीद 7 मिनट मटन को पकाने के बाद इसके अंदर हम आलू ऐड करेंगे, जो हमारे पास हाफ के जी थे। और तकरीबन फिर से 10 मिनट के लिए इसको छोड़ देंगे। तो गाइस आलू डाले हुए हमें 10 मिनट हो गए हैं मटन के साथ आलू पकते हुए। अभी इसके अंदर हम गरम मसाला ऐड करेंगे और धनिया ऐड करेंगे। तो गाइस मटन हमारा बिल्कुल गल गया, देख ले, बहुत ही अच्छे से गल गया। तो इसी के साथ हम इसके अंदर जो हमारे पास धनिया था वो ऐड करेंगे और तकरीबन 3 से 4 मिनट और इसको पकाएंगे, और उसके बाद आलू गोश्त रेडी है। तो गैस 20 से 25 मिनट लगे हमें मटन को पकाते हुए, और मटन हमारा बिल्कुल रेडी हो गया। अभी आपके सामने हम डिश आउट करेंगे और आपको दिखाएंगे कि कैसा बना इसका टेस्ट करके। तो गैस अभी आपके सामने हम डिश आउट करेंगे आलू गोश्त और टेस्ट करेंगे कैसा बना। तो गैस मेरे साथ मेरे भाई वकार मौजूद हैं, बहुत अच्छे दोस्त भी हैं, भाई भी हैं। तो ये टेस्ट करेंगे आलू गोश्त और बताएंगे कि कैसा बना। It's an honor to be again here with Asghar again. Let us have one more try of this curry again.
very nice. Just I can say supercalifragilisticexpialidocious. Too amazing, Asghar. थैंक यू Keep सो up the hard मच work. गाइस, ये थी हमारी आज की वीडियो मटन आलू गोश्त। आई होप आपने मेरी रेसिपी एंजॉय की होगी, और अगर मेरी रेसिपी को आप लाइक करते हैं तो इसको फैमिली मेम्बर के साथ शेयर करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और मुझे फेसबुक पे भी फॉलो करें, लाइक करें। थैंक यू गाइस सो मच फॉर वाचिंग माय वीडियो। सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।